देखो, सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, हमें पता होना चाहिए कि हमें पेशेंट को कौन सी मेडिसिन देनी है, कौन सी ड्रग्स देनी है। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो कफ को हम डिवाइड कर सकते हैं ड्राई कफ में और वेट कफ में। सबसे पहले हम वेट कफ की बात करते हैं। तो वेट कफ में म्यूकस एक्सेसिवली प्रोड्यूस हो रहा है, तो हमें म्यूकोलिटिक्स ड्रग्स देनी है जो म्यूकस को तोड़ेंगी। तो इसमें ड्रग्स आती है जैसे एम्ब्रोक्सोल और ब्रोमेक्सिन। सेकेंडली अब हम बात करते हैं ड्राई कफ की। तो ड्राई कफ में हम जो क्लास ऑफ ड्रग्स देते हैं वो होते हैं एंटीटूसिव्स। तो एंटीटूसिव्स का मतलब है जो ब्रेन में कफ सेंटर को डिप्रेस करेगी, जिससे हमें कफ कम होगा, खांसी कम आएगी। तो इसमें कैसी ड्रग्स आती है? इसमें आती है कोडीन, फॉलकोडीन, डेक्स्ट्रोमिथोर्फन एटसेट्रा। कफ में जो भी हम क्लास ऑफ ड्रग यूज़ करते हैं उसकी पूरी पिक्चर मैंने यहाँ पे दे दी है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसी तरह के और भी वीडियोज़ के लिए यू कैन चेक आउट माई प्रोफाइल।